एवरीवन, हाय गाइस। आज आपको बताने वाली हूँ कि यहाँ चल रही है तैयारी। आज मेरे भाई का मुंडन है, यानी मेरे बुआ के लड़के का मुंडन है। तो मैं आपको बताऊँ कि यहाँ बहुत अच्छी तैयारियाँ की हुई है। और ये झुमके वाले तो मुझे बहुत ही अच्छे लगे। और ये देखिए, जिसका मुंडन है वो यहाँ पे खड़ा है, बैठा है। और यहाँ अंदर पूजा की तैयारियां चल रही है। और कांदूड़ी बायां दिन सोने दे चूड़ियों की चण मण मन को एड़ी सी भटकूणू रंदू बण बण। यहाँ चल रही है खाना बनाने की तैयारियां, जो आपको दिख ही रहा होगा। और थोड़े यहाँ नीचे की जानकारी ले लेते हैं। यहाँ देखिए, झुमके वाले ने मुझे बहुत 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 अच्छा बताऊँगी क्या मैं आपको। देखिए, बहुत अच्छा है ना, बहुत बड़ा है। और कुछ लोग तो कहीं इधर उधर भी गए हैं, पता नहीं, हमें नहीं पता कि कहाँ गए हैं। इसलिए हम आपको बताएंगे कि अब बाकी के लोग कहाँ हैं। बाकी के लोग गए, तैयार हो रहे हैं और बहुत ही अच्छी सी तैयारियां भी चल रही है। ये चली गई मैं सीढ़ियों से ऊपर वहाँ बताने के लिए। और यहाँ देखिए, कुछ लोग टीवी देख रहे हैं। तुमने कहा ना कि तुम जिसके दिल के करीब जाते हो वो अक्सर तुम्हारे दिल तोड़ देते हैं, रूहानी वगैरह वगैरह। ये है जिसका मुंडन हो रहा है और इसके हाथ पे बहुत ही अच्छी मेहंदी लगी हुई है। और ये हैं हमारे मामा जी, फ़ोन देख रहे हैं यहाँ पे तैयार हो के। और अब हम आपको यहाँ अंदर दिखाएंगे कि आप यहाँ अंदर कौन कौन है। देखिए, यहाँ तैयारी चल रही है और मैंने आपको यहाँ तो बता ही दिया था। तो अब हम आपको बताएंगे लैंडर की जानकारी। ये चली गई हूँ मैं सीढ़ियों से। यहाँ ना बहुत ही अच्छा गाँव है और यहाँ कोई फोटो भी खींच रहा है। देखिए कितना अच्छा है। और गाइस, अब तक आपने मेरा मुंह नहीं देखा होगा, तो मैं आपको अपना मुंह बता देती हूँ। तो गाइस, वो मेरे को नहीं पता। स्टडी गो। राधा दिन श्रृंगार करे और मीरा बन गई जोगनिया। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, राधा के मन मोहना। राधा दिन श्रृंगार करे और मीरा बन गई जोगनिया। दिल करदा मैं तेनू वेखी जावां, दिल करदा मैं तेनू
देखी जावा नहीं तेरे जिया होर दिसदा नहीं तेरे जिया होर दिसदा की वे ऊपर से नीचे दिखा मेरे को। ऊपर से पर क्यों आएंगे? देखो ये गाइस मुंडन का छोटी से बाबू काम करता है। गाइस देखो कितना प्यारा लग रहा है ये। आपको भी लगा प्यारा? बहुत प्यारा लग रहा है, मुझे तो बहुत प्यारा लगा है, प्यारा लगा मुझे तो। सुबह ही देखा मैंने, बहुत अच्छा। नहीं सुबह नहीं तो हाँ मैंने रात में देखा, रात में वैसे ही सजावट हो तो गई थी, बहुत अच्छा था। मैंने ढंग से देखा नहीं तो जब मैं सुबह उठी इतना अच्छा लगा था ना, मन करता डांस करूं। जब मेरे भाई की रस्म होगी तब मैं आपको दिखाऊंगी।